हेलो फ्रेंड्स, आने वाली सभी लेटेस्ट जॉब की जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही में दबाएं नोटिफिकेशन बेल को ताकि आप लोग एक भी अपडेट को मिस ना करें। नमस्कार दोस्तों, एक्सेल टिप्स क्लासेस में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप सी की जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, दोस्तों उस टाइपिंग टेस्ट को किस तरीके से पास किया जा सकता है और दोस्तों क्या आप लोगों की स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए, कितने घंटे टाइपिंग को देने चाहिए और दोस्तों कितनी एक्यूरेसी और कितने नंबर लाने चाहिए जिसकी वजह से जो फाइनल कट ऑफ आप लोगों की बने उसमें आप लोग इजीली से क्वालिफाई कर पाएँ और आप लोगों को जॉब इजीली से मिल जाए। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ, इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। एंड तक देखने के बाद आप लोगों को कोई भी सवाल नहीं रहेगा, अगर फिर भी कोई आप लोगों को डाउट रह जाता है तो आप मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं और अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो टाइपिंग स्पीड मांगी गई है, दोस्तों हिंदी में 25 और इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट मांगी गई है। दोस्तों, सबसे ज़्यादा बच्चे डिस्क्वालीफाई होते हैं वो हिंदी की वजह से होते हैं, क्योंकि वो एग्जाम हॉल में दोस्तों 25 वर्ड की स्पीड पर नहीं पहुंच पाते हैं। दोस्तों, ये क्यों होता है? दोस्तों, ये प्रेशर इतना ज़्यादा हो जाता है जिसकी वजह से बच्चे 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड पर भी नहीं पहुंच पाते। जबकि इंग्लिश की बात की जाए तो इंग्लिश में सारे बच्चे इंग्लिश क्वालिफाई कर लेते हैं, क्योंकि दोस्तों इंग्लिश जो है वो सबका पसंदीदा होता है और इंग्लिश में कोई भी स्पेशल कैरेक्टर नहीं होता। जैसे कि हिंदी में बहुत सारे स्पेशल कैरेक्टर होते हैं जिनको क्या है कोड के द्वारा ही बनाया जा सकता है। तो इस वजह से भी टाइम कंज्यूमिंग होती है हिंदी की टाइपिंग और इसीलिए इसका थोड़ा छूट दी जाती है। जैसे कि इंग्लिश में 30 मांगी गई है तो इसमें 25 वर्ड पर मिनट ही मांगी जाती है। तो दोस्तों बहुत सारे बच्चे हैं, उन्हें क्या होता है अगर उनकी टाइपिंग सही है तो दोस्तों उनका बैक स्पेस है ना वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। तो दोस्तों बैक स्पेस को किस तरीके से कम किया जाए इसके बारे में आप सुन लीजिए। दोस्तों बैक स्पेस की प्रॉब्लम आपकी ही नहीं, दोस्तों जितने बच्चे भी टाइपिंग देने आ रहे हैं सबकी प्रॉब्लम बैक स्पेस ही होती है सबसे ज़्यादा। आप जब टाइपिंग देने जाएंगे तो आप इस बात को पूछिएगा तेरे बैक स्पेस कितने दबते हैं किसी भी दोस्त से या फिर किसी बच्चे से, तो वो सीधे सीधे कहेंगे यार बैक स्पेस की प्रॉब्लम तो बहुत है, मेरे बहुत दब जाते हैं, गलती होती है, तो अपने आप ही हाथ वहाँ पहुँच जाता है। तो दोस्तों आपको घर पर इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है बैक स्पेस ना दबाने की, ताकि बैक स्पेस कम से कम ही दबे। दोस्तों जब आप कोई भी मैटर को टाइप कर रहे होंगे तो आप लोग अगर गलती होती है तो पहले रुकिए 2 सेकंड के लिए, दोस्तों रुक जाइए 1 सेकंड के लिए और दोस्तों बैक स्पेस को ना दबाएं तो ही ज़्यादा बढ़िया है। आप लोग थोड़ा रुकें और फिर दोस्तों अगले वर्ड को अच्छी तरीके से समझें, अगले वर्ड की लाइन में क्या लिखा हुआ है उसको बेस पे आप जल्दी जल्दी टैप करें। और दोस्तों आप लोगों को इतनी जल्दी भी टैप नहीं करना है ताकि आप लोगों की ज़्यादा गलतियाँ हो जाएँ। तो बैक स्पेस को कम करने का दोस्तों यही एक तरीका है कि आप लोगों को ध्यानपूर्वक उस पैसेज को पढ़ना है, जो भी आप लोगों को टैप करने को दिया जा रहा है उसको ध्यान से पढ़ें। अगर कहीं गलती हो भी जाती है दोस्तों हड़बड़ाएं ना, आप बैक स्पेस ना दबाएं। अगर आप बैक स्पेस को दबाते हैं उसकी वजह से आप लोगों की एक्यूरेसी और स्पीड पर काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। दोस्तों इसमें आप लोगों को कोई ये नहीं कहा गया इतनी एक्यूरेसी रखी जाए, पर दोस्तों एक बात ये कही जा रही है कि जो आप लोगों को 25% पर मिनट की हिंदी में स्पीड मांगी गई है, तो दोस्तों उसके लिए आप लोगों को कम से कम 25 जो मार्क्स का जो टाइपिंग टेस्ट होगा हिंदी का अकेला, तो दोस्तों कम से कम आप लोगों को उसमें आप लोगों को कम से कम दोस्तों 22 या 23 नंबर तो लेकर के आने हैं। मतलब कि आप गलती ना ही करें तो ज़्यादा बढ़िया है। तो अगर आप गलती करते हो तो एक्यूरेसी घटेगी घटेगी एक्यूरेसी जब घटेगी दोस्तों तो आपके जो नंबर है मार्क्स भी घटेंगे और जब मार्क्स घटेंगे तो दोस्तों फाइनल जो कट ऑफ बनेगी तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। तो क्योंकि आप लोग जानते हैं कि वैकेंसीज कम है और कैंडिडेट से अगर बात की जाए तो बहुत ज़्यादा है दोस्तों, हर बच्चा अपना 100% देने के कोशिश कर रहा है, तो आप लोग भी अपना 100% ही रखिए और जैसा जैसा मैं बता रहा हूँ उस बेसिस पे आप लोग प्रैक्टिस करें। और दोस्तों अगर आप लोगों के बैक स्पेस कम नहीं हो रहे हैं तो बहुत ज़्यादा टेंशन वाली बात है। जिस तरीके से मैंने बताया है बैक स्पेस को उस तरीके से कम करने की कोशिश करें, पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ें और फिर टाइप करें। दोस्तों हड़बड़ी में पैसेज को नहीं करना है, आप लोगों की जो नेचुरल स्पीड आ रही है उसी पर फोकस करें और एग्ज़ाम हॉल में भी आप लोगों को जल्दबाजी नहीं करनी है। दोस्तों बहुत ज़्यादा बच्चे इसलिए परेशान हो जाते हैं क्योंकि जब टाइम यहाँ पे टाइमर चालू हो जाता है घड़ी का, आप लोगों को मालूम होगा ऑनलाइन टेस्ट तो दिए ही होंगे आप लोगों ने। टाइमर जब चालू हो जाता है दोस्तों शुरुआत में सबकी स्पीड कम आ रही होती है। क्या होता है शुरुआत में 15-16 ही स्पीड आ रही होती है, तो आप लोग बहुत ज़्यादा टेंशन में हो जाते हैं जिसकी वजह से ही बच्चे 25 वर्ड पर मिनट की भी स्पीड को क्रॉस नहीं कर पाते हैं। वो गलतियाँ हो जाती हैं, बैक स्पेस दबने लगते हैं। जब बैक स्पेस दबने लगते हैं एक्यूरेसी घट जाती है, टाइम भी यहाँ पर बढ़ने लगता है। तो दोस्तों इस वजह से बच्चा सोचता है अब क्या फ़ायदा है, अब तो कुछ भी टाइप कर दो, अब तो 25 पहुंचेंगे नहीं, टाइम घट रहा है। तो दोस्तों सबसे बड़ी बात है आप लोगों को वहाँ पे हड़बड़ाना नहीं है और नॉर्मल दोस्तों सबका 1-2 मिनट ना सबकी 15-16 ही स्पीड आती है और जैसे 10 मिनट का पैसेज है 10 मिनट का टाइम दिया जाएगा आप लोगों को, धीमे धीमे आप लोगों की स्पीड अपने आप बढ़ जाएगी। आप लोगों को रिलैक्स मूड में पेपर
टाइपिंग को करना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग एक्यूरेसी बढ़ा सकते हैं, बैक स्पेस को भी कम कर सकते हैं। अगला आता है दोस्तों घर पर जो कितने घंटे आप लोगों को प्रैक्टिस करने हैं ताकि आप लोग ईजिली क्वालिफाई कर सकें। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने पहले से टाइपिंग की हुई है, क्योंकि अब 20 से लेकर के 25 दिन ही बचे हुए हैं आप लोगों के पास, तो दोस्तों घर पे आप लोग कम से कम 3 घंटे तो टाइपिंग दें, और 2 घंटे हिंदी को और 1 घंटा इंग्लिश को। दोस्तों आप लोगों को टाइपिंग किससे देनी है ये मैं बता देता हूँ आप लोगों को। दोस्तों आप लोग अगर ऑफलाइन किसी सॉफ्टवेयर के यूज कर रहे हैं तो उसे ना ही यूज करें, वो बेटर है। क्योंकि दोस्तों ऑफलाइन सॉफ्टवेयर पे क्या होता है, आप लोगों की टाइपिंग हमेशा बढ़ करके दिखाई जाती है, जो कि एक्चुअल टाइपिंग आप लोगों की नहीं होती है। दोस्तों इस साइट पे आप लोगों को बिल्कुल पेपर बेस्ड, जैसे कि आप लोगों को एग्जाम हॉल में देखने को मिलेगा टाइपिंग टेस्ट, उस बेसिस पे आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। आप लोग 10 मिनट का टाइम सेलेक्ट करिए और तब आप लोग टाइपिंग करिए दोस्तों। उससे क्या होगा, आप लोग बार बार ऐसा करेंगे, मानिए दिन में 1 घंटा हिंदी का दे रहे हैं और फिर 1 घंटा शाम को भी हिंदी का दे रहे हैं, और दिन में 1 घंटा आप लोग इंग्लिश का दे रहे हैं, 3 घंटा हो गया आप लोगों का। दोस्तों दिन में अगर आप 3-4 बार 5 बार हिंदी का टेस्ट दे रहे हैं तो मुझे नहीं लगता आप लोगों को ही डाउट रहेगा। क्योंकि दोस्तों इसमें काफ़ी ज़्यादा कठिन टेस्ट आते हैं, और इतने कठिन तो पेपर में पूछे भी नहीं जाते हैं। पेपर में जो सिंपल सा मैटर आता है बिल्कुल एक स्टोरी फॉर्म में, ज़्यादा कोई डिफ़िकल्ट वर्ड भी नहीं होते हैं। तो आप लोग ज़्यादा परेशान ना हो हिंदी को लेकर के, मतलब मैं तो ये कहता हूँ ना हिंदी को लेकर के ना इंग्लिश को लेकर के। नॉर्मली दोस्तों सिंपल लैंग्वेज आती है, जैसा कि बहुत सारे लोग कहते हैं कोड आते हैं, ये स्पेशल कैरेक्टर आते हैं। हाँ मैं मानता हूँ एक आध आ सकता है दोस्तों, अगर एक आध कैरेक्टर आता है स्पेशल तो आप उससे परेशान ना हो। अगर आप लोग बाई चांस उस कैरेक्टर को बनाने का कोड भूल गए हो हिंदी में, तो आप लोग उस कैरेक्टर को छोड़ दें, आगे बढ़ जाएं। इससे दोस्तों ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। एक अगर कैरेक्टर आप 1 या 2 छोड़ते हैं तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अगर आप लोगों की एक्यूरेसी 98 भी आ रही है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अब आती है बात दोस्तों कि ओवरऑल कितने मार्क्स होने चाहिए, मतलब कि आप लोगों के पेपर फर्स्ट के नंबर और दूसरे टाइपिंग टेस्ट के नंबर जोड़ करके मतलब 150 में से आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन होना है। तो दोस्तों आप लोगों को कम से कम टाइपिंग में 50 में से दोस्तों 45 प्लस स्कोर करने ही होंगे, जिसके लिए आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी है। अगर मान लीजिए आप लोगों के 80 नंबर आ रहे हैं पेपर 1 में और आप लोगों के 45 इसमें आ गए, तो दोस्तों आप लोगों के 125 बन गए। 125 तो बहुत हैं, आपको कोई रोक ही नहीं सकता है। फिर दोस्तों इससे कम तो आप सोचिए ही ना, 45 से कम आप लाने के सोचा ही ना। क्योंकि दोस्तों इसमें पढ़ना तो है नहीं, आप लोगों को जितना करना है अपने टाइपिंग के बेस पर करना है, और ये आप लोग ईजिली कर सकते हैं। आप लोगों को क्या करना है, ध्यान से पैसेज को पढ़ना है, ज़्यादा हड़बड़ाना नहीं है और अच्छी तरीके से करना है। दोस्तों आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों अगर आप लोगों को फिर भी कोई डाउट रह जाते हैं तो मुझे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। और दोस्तों मैं यही उम्मीद करूंगा कि आप लोग अपने टाइपिंग अच्छी तरीके से करेंगे। और दोस्तों टाइपिंग अगर आप लोगों की अच्छी हो जाती है उसके बाद आप मुझे भी कमेंट्स के माध्यम से बताएंगे। तो दोस्तों नीचे व्हाट्सएप की लिंक दी हुई है मैंने, जहाँ पे दोस्तों बहुत सारे ग्रुप सी के बच्चे जुड़े हुए हैं, आप लोग भी जुड़ सकते हैं, आपस में डिस्कस कर सकते हैं बात को। तो डिस्क्रिप्शन में जा करके आप उस लिंक पे क्लिक करके आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे क्या होगा आने वाली जो भी इन्फॉर्मेशन है आप लोगों तक पहुंचती रहेगी। और दोस्तों नोटिफिकेशन बेल को भी एक्टिव कर लीजिएगा। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।